आज हम इनके फुर्सत मिल है से ले हमें तनी पार्टी करे कर मूड में रही से ले चिल्ला है तनी हमें मछली मारे। ये है हम इनका शुक्ले भाई। हाँ हाय का ये है टकला बूढ़ा। हाय का बूढ़ा ऐसा हाथ हिलाओ। हाँ एक नंबर। और ये हम इनका एरिया का सबसे बड़ा कीमत है। फिर जाल में मछली कम और घास वगैरह निकलेला। ये है के झीला मछली। अरे और आप बताइए आपका दीदी घर में है कि नहीं? पूछ रहे हैं बड़े भाई, बताओ है का? मारा तो मस